गाइस वाओ देखो आज मेरे पास दो बॉक्स देखते हैं। फर्स्ट वाले बॉक्स में क्या निकलने वाला, आज तो कुछ नया निकलेगा। जो वाले बॉक्स में कुल सिम सिम वाओ टिचू इतना सारा, ओ वाओ कितना प्यारा भी आइटम निकला इसमें तो। ओ माय गॉड, ओ तो मस्त व्हीकल है। वाओ डंपर, कितना प्यारा डंपर। चल इसको देखते हैं कैसे डंपर। ओ ये तो ऊपर भी उठ जाता है। वाओ कितना मस्त लग रहा है डंपर। देखो इसमें तो ये भी लगा हुआ है। ओ देखो टायर में 1 2 3 4। देखो ग्रीन कलर कितना मस्त लग रहा है। ओ इसमें तो एयर टैंक भी है। वाओ कांच भी लगे हुए जाता ये देखो कितना मस्त है। इसमें तो टायर भी लगे हैं 1 2 3 4। ये तो 8 चक्का ट्रक है। देखो इसका डीजल टैंक भी लगा हुआ है। वाओ इसमें तो ग्लास भी है। वो कितना मस्त, ये देखो वाओ कितना प्यारा लग रहा है। पीछे से भी देखो मस्त, इसके तो साइड ग्लास भी लगे हुए हैं। ये नेक्स्ट बॉक्स ओपन और देखते हैं आज नेक्स्ट वाले बॉक्स में क्या निकलने वाला है। ये हो गया अपना नेक्स्ट वाला बॉक्स ओपन। वाओ फन बॉक्स, कितना प्यारा बॉक्स है। चलो देखते हैं वाले बॉक्स में क्या निकलने वाला है। और देखते हैं और क्या। ओ एक और बॉक्स है इसमें तो। वाओ ये वाले बॉक्स में तो बहुत प्यारा आइटम है। ओ वाओ चलो ये। ओ एक और बॉक्स है। वाओ तीन बॉक्स है। चलो ये तो करते हैं फर्स्ट वाले बॉक्स को ओपन और देखते हैं इसमें क्या निकलने वाला है। वाओ ट्रैक्टर, वो भी कितना मस्त लग रहा है। देखो ग्रीन कलर का। ये देखो इसमें 4 टायर लगे हुए। वाओ पट भी है इसमें तो, हैंडल भी लगा हुआ है। ये देखो 2 लाइट भी है बैक। वाओ चलो ट्रैक्टर गो पट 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 पट। चलो करते सेकंड वाले बॉक्स को ओपन और देखते इसमें क्या निकलने वाला। वाओ जाओ तुम भी ओपन। ये येलो कलर का ट्रैक्टर, इतना प्यारा लग रहा है। देखो इसके तो व्हीकल कितने मस्त है। ये देखो इसके टायर कितने बड़े बड़े हैं। वाह इसकी सीट तो सिल्वर कलर की है। वो साइलेंसर भी सिल्वर है, येलो कलर का। वाह पट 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 पट। देखो इसमें तो छत्ते में लाइट भी लगी हुई है। ये पट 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 पट। चलो करते थर्ड वाला बॉक्स ओपन और देखते हैं थर्ड वाले बॉक्स में क्या निकलने वाला है। ओ वाह ये होगा ओपन। ओ माय गॉड जेसीबी, कितनी प्यारी जेसीबी निकली इसमें तो। वाओ देखो इसमें तो बकेट भी लगा हुआ है। ये ये तो ऊपर भी जाते हैं। ये देखो इसके टायर कितने बड़े बड़े हैं। वाओ देखो इसमें तो हैंडल भी लगा हुआ है। ओ पट भी लगा है इसमें। देखो ये कितने प्यारे। देखो गैर भी है पीछे पीछे तो। वाओ बहुत प्यारा लगा इसमें मॉडल है ये। वाओ कितना प्यारा ट्रक। ये जेसीबी ट्रैक्टर सारे व्हीकल अनबॉक्स हो गए। ओ येलो कलर का ट्रैक्टर। चलो स्टार्ट गो पट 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 पट। स्टार्ट गो पट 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 पट। चलो जैसे भी स्टार्ट गो।